प्रकाश रो कॉल आसी, सुशांत रो कॉल आसी, रानी रो कॉल आसी, सोना रो कॉल आसी, बाबू रो कॉल आसी। हे हेलो एंड व्हाट्सअप गाइस, टेक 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 वेलकम बैक। तो आज वीडियो रे मु आपण मानकु गोटे एमिति आप विषय कहवा को जाउची जोथरे कि आपन को जहार भी कॉल आसीबो, जहार नंबर आपन निजर मोबाइल रे नेम टी सेव करथबे, सेही नाटी को पुकारिबो, माने सेही नाटी को धरि कि कहबो जे प्रकाश रो कॉल आसी, सुशांत रो कॉल आसी, राजेश रो कॉल आसी, शीघ्र शीघ्र उठांतु एमिति कहबो। तो एमिति एप्लिकेशन विषय कहबी जोथरे कि आपन से एप्लिकेशन को डाउनलोड करके आपन जहा कि सेव करि पारबे एवं जेते बेले भी कॉल आसीबो तार ना ही आपन को सुना जिवो। आ आपन निजर मोबाइल टी को रखि देथिबे, आ कॉल आसिला परे शुणिबे आरो कॉल आसी, आरो कॉल आसी, जहार ना आपन सेव करके रखिचंती, जे आपन को बार बार कॉल करके विरक्त करछंती, साले तू हट तोर कॉल उठेबिनी कहि कि छाड़ी देथिबे। तो एमिति आपन जहा कि से एप्लिकेशन यूज करि पारबे। तो देखंतु केते गोटे बहुत भलो एप्लिकेशन, एही एप्लिकेशन टी खाली ना पुकारिबो, रिंगटोन सेट हेबो। तो रिंगटोन जो ना देबे से नाम, जेमिति कि बाबू, सोना, ढोनू, मोनू, चुनू, जहा भी आपन तो जानि छंती शॉर्ट नेम भी इनसर्ट करिसंती, मझिरे 4-5टी रखिसंती एवं पापा, मामा, डाडी, सानी, मुनु, चुनु, सेमी एमिति सेव करिसंती। तो केते मजा कथा। तो चलंतु आमे बकर हेबानी से आप आड़ को बढ़िया। तो से आपटी को केमिति यूज करेंगे ताहा प्रथम आपको शुणाई देउची, जेमिति कि आपण शुणी नियंतु, तापरे से आप डिटेल्स जानि नबा। तो अनाउंस सेटिंग ऊपर मु क्लिक करूची एंड देखौची प्रकाश का कल आ रहा है। साला हिंदी रे काहे कहूची बे, इंग्लिश रे को, ओडिया रे को। तो हाँ चेंज करी हेबो। तो केमिति चेंज करी हेबो, तो चलो वीडियो को स्टार्ट करबा। तो देखंतु प्रथमे गोटे आप डाउनलोड करबा को पड़िबो, जहार ना होची कलर आईडी एंड स्पीकर। तो एही आप लिंक मु डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे दे देबी, तो से थारु डाउनलोड करि पारबे। डाउनलोड कला पर ओपन करबे, ओपन करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देबे। तापर जेते मध्य एठारे आपन को अलाउ करबा को पडुचे, एठारो अलाउ पर क्लिक करके अलाउ कर देबे। अलाउ पर क्लिक कला पर एही भली गोटे सेटिंग देखा जिवो, एहा को कंटिन्यू पर क्लिक कर देबे। कंटिन्यू पर क्लिक कला पर डिस्प्ले ओवर द अदर ऐप देखिबो, तो एहा को मध्य एठारो एनाबल कर देबे। एनाबल कर सारला पर देखंतु एहा को बैक को चली आसी सारिला पर, तो देखंतु आउ किछरा सेटिंग करबा को पड़िबो, जहा कि जदी न करिवे ना नहले न कले एही बोली काम देबो नाही। तो ओके ऊपर क्लिक कर देबे। ओके ऊपर क्लिक कला पर ऑटो स्टार्ट टी को एनाबल कर देबे। एनाबल कला पर देखंतु पुनी थरे बैक को चली जे, बैक को चली सारला पर एटे किछरा सेटिंग रहिति जोटा कि जानिबा निहाती दरकार। तो कलर एठारे देखंतु एहारी ऊपर क्लिक कर देबे, कलर अनाउंसर ऊपर, तापर एहा तो ऑटोमेटिक एनाबल थिबो ही थिबो। तापर देखंतु एठारे इनिशियल टाइम डिले ऑफ फॉर अनाउंस देखोची, एहा को 0 कर देबे। तो 0 करके सेव कर देबे। तापर देखंतु पुनी थरे अनाउंस रिपीट टाइम देछि, एहा को जहा कि कंटीन्यूअसली ऊपर क्लिक कर देबे। तापर देखंतु एठारे डिले देछि, तो डिले बिटवीन एहा को मध्ये 0 कर देबे एंड सेव ऊपर क्लिक कर देबे। तापर किछि मध्ये छेड़खाड़ करिवे नहीं, बैक को चली आसे। बैक को चली आसाला पर अनाउंस सेटिंग ऊपर क्लिक करिवे। अनाउंस सेटिंग ऊपर क्लिक कला पर देखंतु एठारे दिया जायछि स्पीक लैंग्वेज। तो स्पीक लैंग्वेज ऊपर क्लिक करके जो लैंग्वेज टी आपण सेट करबा को चाहउचंती सेही लैंग्वेज टी को सेट कर देबे। जेमिति कि मु एठारे हिंदी सेट कर देउछि, तो ओडिया नाही पूर्वर मु कहि देउछि। तापर देखंतु अननोन नंबर का कॉल आ रहा है, ट्राई वॉइस के ऊपर क्लिक करके आपण एठारे सुनि पारबे। फोन आ रहा है, तो देखि पारतबे एमिति आपण एठारे सुनि पारबे। तो एठारे मु जहा कि करि देउछि प्रकाश कौन होची, प्रकाश का कल आ रहा है। तो देखो तो प्रकाश का कल आ रहा है। तो एमिति आपन को सुना जीवो। जदि आपन को जहा कि डाउनलोड टीटीएस स्पीकर लैंग्वेज अछि ताहले डाउनलोड मध्य करि पारिबे। तो एठारे जे वॉइस टी सुना जाउछि ताहा डेमो वॉइस अटे, जिते मध्य कॉल आसीबो ताहा सुना जीवो, किंतु वर्तमान मु पाखरे कॉल करिया पाई मोबाइल नाही, सेते पाई सुनै पारुनी। तो एठारे फ्लैश लाइट टी को आपन अलर्ट टी को ऑन ऑफ करबा को चाहतले ऑन ऑफ करि पारिबे, किंतु मु आपन मान को रिकमेंड करबी ऑफ करबा को। जदि राति रे आछि ताहले ताहाकू एनाबल करंतु। तापर एसएमएस अलर्ट टी मध्य एठारे एनाबल करि पारिबे। तो देखंतु एठारे एसएमएस अलर्ट टी मध्य एनाबल करि पारिबे। तो एक्सेप्ट ऊपर क्लिक करके एटर करि पारिबे, किंतु एहा को मु कैंसल कर देउछि, तो एहा को करबा नाही। तो देखंतु फ्रेंड्स, एही ऐप रो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे देछि, आपण माने जानतु एवं डाउनलोड कर नियंतु। तो एही भली नुवा नुवा एप्लिकेशन किबा जे कोनोसी टेक्निकल विषय रे जानिबा को चाहतले चैनल टी को सब्सक्राइब करंतु, बेल आइकन ऊपर दबाइ दियंतु, जेतेले नुवा वीडियो अपलोड करबी सर्वप्रथम देखि पारबे। सो रहउछि, टेक केयर, बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।